देखो दोस्तों, शाम हुआ और पक्षियों की चहचहाट की आवाज़ आने लगी। शाम हुआ, सब आके बैठने लगा। और एक दो ठो नहीं है, 20-30 ठो है। और दो ठो अमरूद का पेड़ है। एक ठो ये इधर, एक ठो ये अमरूद का पेड़ है, एक ठो ये अमरूद का पेड़ है। और ये अगस्त का पेड़ है। इसे कोई, तो आप लोग शायद ही कोई जानते हो या नहीं भी जानते हो। इसमें फूल फूल फरता है, उसका पकौड़ा बनता है। ये देखो, पूरा डाले में पूरा पक्षी भर गया। इस चिड़िया का नाम स्पैरो है। गोराया ना, हाँ गोराया है। बस। और आपको मैं अपना पेड़ का दूर से नज़ारा दिखाता हूँ। थोड़ा जूम को कम करते हैं। पूरा हरा भरा नज़र आएगा जंगल की तरह। उतना भी पूरा जंगल नहीं है।